हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ट्यूब रिव्यू। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को अनबॉक्सिंग करके बताने वाली हूँ JBL बाय हारमन स्पीकर का। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो ये है JBL Flip 5 ब्लूटूथ स्पीकर। ये हमने अमेज़ोन से ऑर्डर किया है। हमने इस स्पीकर का ब्लैक कलर ऑर्डर किया है। आपको और डिफरेंट कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो यहाँ पर ये ब्लूटूथ स्पीकर का बॉक्स और कुछ इस तरह का ही बॉक्स है, जिस पर बॉक्स पर भी कुछ डिटेल्स मेंशन है। यहाँ पर जो बॉक्स है उसे अब हम ओपन करके, तो इस बॉक्स के अंदर हमें मिला है ये एक अगेन बॉक्स, जिसके अंदर है स्पीकर और ये है क्विक स्टार्ट गाइड इसमें दे रखा है। फिर हमें एक टाइप सी USB केबल मिला है इसके अंदर। तो ये जो स्पीकर है काफ़ी अच्छे से पैकिंग के साथ आया है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर इसमें हमें जो स्पीकर दे रखा है वो कुछ इस तरह से दे रखा है अंदर। मैंने थोड़ा रॉन्गली ओपन कर लिया है इसे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर फ्रंट साइड पर ही स्पीकर के JBL का ब्रांडिंग दे रखा है। ब्लैक कलर में हमने इसे ऑर्डर किया है और यहाँ पर इसका जो लुक एंड फील है वो काफ़ी प्रीमियम है। तो यहाँ पर ये है JBL Flip 5 ब्लूटूथ पोर्टेबल स्पीकर। तो इस साइड पर स्पीकर के यहाँ पर आपको कंट्रोल बटन्स दे रखे हैं, जिसमें वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, फिर प्लेन पॉज करने का ऑप्शन दे रखा है। साथ ही इसमें पार्टी बूस्ट का भी एक फंक्शन है। ये एक स्ट्रैप दे रखा है जिसे आप इजीली इसे हैंग कर सकते हैं या आप आपके हैंड्स में भी होल्ड कर सकते हैं। यहाँ पर हमें पावर ऑन और ब्लूटूथ का ऑप्शन दे रखा है। यहाँ पर बैटरी का लेवल चेक करने के लिए यहाँ पर बैटरी इंडिकेटर दे रखा है और साथ ही यहाँ पर पोर्ट दे रखा है। ये जो स्पीकर है ये 20 वॉट्स पावर आउटपुट के साथ आता है और इसमें आपको 2 JBL बेस रेडिएटर्स देखने को मिलेंगे, जो इंटेंसीफाई करते हैं साउंड को, और साथ ही आपको इसमें डीप बेस इफेक्ट सुनने को मिलेंगे। ये जो स्पीकर है ये IPX7 वाटरप्रूफ टेक्नोलॉजी के साथ आता है। तो ये वाटरप्रूफ है, इसलिए आप इसमें पूल पार्टी इंजॉय कर सकते हैं, बीचेस पे इसे ले जा सकते हैं। डस्ट प्रूफ भी है ये, तो काफ़ी रफ एंड टफ आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और ये जो JBL स्पीकर है ये लिथियम मेटल बैटरी के साथ आता है, जो आपको 12 आवर्स तक का प्ले टाइम देता है। काफ़ी अच्छा इसका बैटरी बैकअप भी है। तो चलिए इस JBL स्पीकर को हम कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने अपने फ़ोन में ब्लूटूथ ऑन कर लिया है और साथ ही अब मैंने स्पीकर को भी ऑन कर लिया है। फिर हम इसे कनेक्ट कर लेंगे हमारे फ़ोन के साथ। जैसे ही ये पेयर होगा तो एक आवाज़ आएगा। कुछ इस तरह से अब हम इसमें नो कॉपीराइट म्यूज़िक प्ले करके मैं आपको शो करती हूँ। Thank you so much for watching this video. Please subscribe my channel. Goodbye and take care.